हेलो तो गाइस, क्या आपको पता है भूकंप क्यों आते हैं? नहीं पता तो हम आपको बताते हैं कि भूकंप क्यों आते हैं। भूकंप इसलिए आते हैं क्योंकि हमारी पृथ्वी में 7 तरह की प्लेट्स होती हैं जो कि लगातार घूमती रहती हैं और कभी कभी एक दूसरे से टकरा जाती हैं, जिन्हें उसे जॉन फॉल्ट लाइन कहा जाता है। यही नहीं, ज़्यादा दबाव बनने पर प्लेट्स टूटने लगती हैं और नीचे की एनर्जी बाहर आने लगती है। पृथ्वी के नीचे इस उथल पुथल का ही नतीजा भूकंप के रूप में नजर आता है। वीडियो कैसी लगी तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।